क्या आप जानते हो जब आपको ज़्यादा सर्दी लगती है या नाक से पानी बहते रहता है या बहुत समय से कफ आपको परेशान करते रहता है और आपको कोई सॉल्यूशन मिल ही नहीं रहा है, तो इसका ये सीधा सा मतलब है आपके शरीर में किसी भी कारण से उतनी गर्मी पैदा नहीं हो रही है जितनी कि किसी बैक्टीरिया के प्रभाव को ख़त्म कर सके और इनसे आपका बचाव कर सके। लेकिन आप इनसे बचने के लिए एक खास हस्त मुद्रा का प्रैक्टिस कर सकते हो। लिंग मुद्रा। लिंग मुद्रा एक शक्तिशाली योग मुद्रा है जो शरीर में गर्माहट पैदा करती है और हमें ऊर्जावान बनाती है। लिंग मुद्रा अग्नि तत्व को मजबूत बनाने का कार्य करती है और इसकी खास बात यह है कि आप इन्हें कहीं भी और किसी भी समय कर सकते हो। तो दोस्तों, आइए इस वीडियो के माध्यम से हम जानते हैं कि लिंग मुद्रा का अभ्यास कैसे किया जाता है और इसका क्या क्या फायदे होता है। लिंग मुद्रा। दोनों हाथ की उंगलियां आपस में फंसाकर बायां अंगूठा सीधा रखते हुए पीछे की तरफ दाएं अंगूठे के मूल पर दाहिने अंगूठे से हल्का दबाव देकर सभी उंगलियां के अग्रभाग से हथेली की पीछे की पॉइंट दबाते हुए लिंग मुद्रा बनती है। हाथ बदलकर भी ये मुद्रा कर सकते हैं। तब दाहिना अंगूठा सीधा रखना होगा। जो ज़्यादातर काम बाएं हाथ से करते हैं उसे दाहिना अंगूठा सीधा रखना चाहिए और जो दाहिने हाथ से काम करते हैं उसे बायां अंगूठा सीधा रखना चाहिए। अब जानते हैं लिंग मुद्रा करने से क्या क्या फ़ायदा मिलता है। लिंग मुद्रा करने से शरीर में गर्मी बढ़ती है, इसलिए जब ज़्यादा ठंड लगती हो तब ये मुद्रा करने से राहत मिलती है। कितनी भी ठंड हो, ये मुद्रा करने से शरीर में पसीना आ जाए इतनी गर्मी पैदा होती है। इस मुद्रा से शरीर में गर्मी बढ़ती है, इसलिए कफ के सभी दोष जैसे खांसी, जुखाम, साइनस, दम, अस्थमा, निमोनिया, टीबी आदि सर्दी के कोई भी हठीले दर्द दूर होते हैं। ऋतु बदलने से जो तकलीफ होती है उसमें राहत मिलती है। वातानुकूल परिस्थिति में बेचैनी हो तब इस मुद्रा से फ़ायदा होता है। इस मुद्रा से पाचन शक्ति अच्छी होती है। शरीर की चर्बी कम होकर शरीर से मोटापा कम हो जाता है। इसके साथ सूर्य मुद्रा करने से जल्दी परिणाम मिलता है। मासिक स्राव कम होने पर या समय के पहले बंद हो जाए तब ये मुद्रा से असर होता है। साथ में सूर्य मुद्रा भी करनी चाहिए। नाभि अपने स्थान से हट गई हो तब इस मुद्रा से अपने स्थान पर वापस आती है। ये मुद्रा करने से महिलाएं ब्रह्मचर्य का पालन आसानी से कर सकती है। इस मुद्रा से शरीर में उष्णता बढ़ती है, इसलिए जब भी ये मुद्रा प्रैक्टिस की जाए तब उससे पहले फल का रस, पानी, दूध, घी, छाछ ज़्यादा लेना चाहिए। पेट में अगर अल्सर है तो ये मुद्रा ना करें। पित्त प्रकृति वाले ये मुद्रा ज़्यादा ना करें क्योंकि इससे पित्त बढ़ता है, एसिडिटी बढ़ती है, अम्लता बढ़ती है, चक्कर आते हैं, गला सूखता है या शरीर में जलन होती है। ये मुद्रा तकलीफ हो तब ये नहीं करनी चाहिए। लिंग मुद्रा के अद्भुत लाभों का अनुभव करने के लिए इस मुद्रा को अपनी दैनिक जीवन में शामिल करें। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। राधे राधे।